Hello friends, welcome to Abhipedia, powered by Abhimanyu. This is Ramesh and I am here to take the fourth lecture of our series, Personalities for UPSC. And in this particular lecture, we are going to discuss the questions being asked in the previous years papers in the UPSC prelims related to the personalities. कि personalities में किन type के questions पूछे जाते हैं और किनके ऊपर questions पहले पूछी गई हैं. So let's start with the question answer session. The first question, with reference to Indian freedom struggle, Usha Mehta is well known for. This question is from the 2011 paper. The first option is running the secret Congress radio in the wake of Quit India movement. Second statement, participating in the second round table conference, leading a contingent of Indian National Army. And the last one is assisting in the formation of interim government under Pandit Jawaharlal Nehru. अब उषा मेहता की जब हम बात करते हैं तो आप क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करते हैं. अब क्विट इंडिया मूवमेंट एट दैट पॉइंट इन टाइम व्हेन एवरी मोस्ट ऑफ द लीडर्स हु वर द फ्रंट लीडर्स उन लोगों को दे वर पुट इन जेल बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट. तो सीक्रेटली बहुत सारे एक्टिविटीज चल रहा था दैट पॉइंट इन टाइम. तो उनमें से अगर हम बात करें तो उषा मेहता वॉज अ प्रोमिनेंट फिगर इन दैट मूवमेंट. तो ऑप्शन ए रनिंग द सीक्रेट कांग्रेस रेडियो इन द वेक ऑफ क्विट इंडिया मूवमेंट दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट बिकॉज उस टाइम पे सीक्रेटली वो रेडियो एक्टिविटीज कांग्रेस के लिए चला रही थी इन ऑर्डर टू मोबिलाइज द मासेस इन ऑर्डर टू क्रिएट अवेयरनेस अमंग द मासेस और ये सारी एक्टिविटीज सीक्रेटली चल रहे थे. तो ऑप्शन ए रनिंग द सीक्रेट कांग्रेस रेडियो इन द वेक ऑफ क्विट इंडिया मूवमेंट इज द करेक्ट आंसर. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. The next question is, consider the following statements. The most effective contribution made by Dadabhai Nauroji to the cause of international movement that he, जैसे कि आपको पता है दादाभाई नौरोजी की बात आती है तो हम हमारे दिमाग में कुछ इकोनॉमी से रिलेटेड चीजें आती हैं. ये how did he surfaced into the masses about the British government, the kind of economic exploitation they were creating in our nation. और उन्हें एक टाइटल भी दिया गया है दादा भाई नौरोजी को जैसे हम जानते हैं ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया. तो लेट्स लुक इनटू द ऑप्शंस. एक्सपोज द इकोनॉमिक एक्सप्लोटेशन ऑफ इंडिया बाय द ब्रिटिश दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट. इंटरप्रेटेड द एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट एंड रिस्टोर्ड द सेल्फ कॉन्फिडेंस ऑफ इंडियंस. ऐसी कोई भी एक्टिविटीज में दादा भाई नौरोजी इन्वॉल्व नहीं थे. मेनली उनकी कंसर्न थी इकोनॉमिक एक्सप्लोटेशन ऑफ इंडिया और उनके ऊपर उन्होंने थ्योरी भी दी थी ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी. थर्ड ऑप्शन स्ट्रेच द नीड फॉर इराडिकेशन ऑफ ऑल सोशल इवल्स बिफोर एनीथिंग एल्स. नहीं इन सब चीजों में वो इन्वॉल्व बहुत ही कम थे और मेनली ही वॉज कंसर्न विद द इकॉनमी. तो हियर द ऑप्शन इज वन ओनली एक्सपोज द इकोनॉमिक एक्सप्लोटेशन ऑफ इंडिया बाय द ब्रिटिश. ऑप्शन ए वन ओनली. ऑल द बोथ द ऑप्शंस ऑप्शन टू एंड ऑप्शन थ्री आर नॉट करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन. Annie Besant was, first option, responsible for starting the Home Rule movement. Yes, this statement is correct. The founder of Theosophical Society. This statement is not correct. Incorrect statement hai. Theosophical Society was mainly formed by Colonel Blavatsky. Third option, was the president of Indian National Congress. This statement is also correct. Annie Besant was the first not the first Indian women president but the first president of Indian National Congress. So option 1 and 3 only are the correct option. 1 and 3, that is option C. Next question. What was the reason for Mahatma Gandhi to organize a satyagraha on behalf of the peasants of Kheda? Kheda satyagraha, jise hum bolte hain Kheda satyagraha, that took place in Gujarat. In the year 1918. So, dekhte the options. The administration did not suspend the land revenue collection in spite of a drought. Second option, the administration proposed to introduce permanent settlement in Gujarat. This is incorrect space. Option 2 is incorrect and option 1 is correct. The administration did not suspend the land revenue collection in spite of a drought. The people, the farmers, the peasants
वो वेरी मच अ प्रेज एट दैट पॉइंट इन टाइम. ड्रॉट पड़ चुका था, ड्रॉट हो चुका था, और इसके अलावा भी ब्रिटिश गवर्नमेंट उनके टैक्सेस में, उनके लैंड रेवेन्यू में कुछ कुछ कमी नहीं करना चाहते थे. और उस दैट बैड पॉइंट इन टाइम द प्रोडक्शन वाज नॉट इनफ टू पे द टैक्सेस प्रपोज्ड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट. सो दैट इज व्हाई द पीपल रिएक्टेड टू दिस एंड महात्मा गांधी बिकेम द लीडर ऑफ दिस प्रोटेस्ट मूवमेंट. तो ऑप्शन ए, ऑप्शन वन, द एडमिनिस्ट्रेशन डिड नॉट सपोर्ट द लैंड रेवेन्यू कलेक्शन इन स्पाइट ऑफ अ ड्रॉट, दिस ऑप्शन इज करेक्ट ऑप्शन, दैट इज ऑप्शन वन ओनली. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी सेड दैट सम ऑफ हिज डीपेस्ट कन्विक्शंस वर रिफ्लेक्टेड इन अ बुक टाइटल्ड, रीड दिस स्टेटमेंट वेरी केयरफुली, महात्मा गांधी सेड दैट सम ऑफ हिज डीपेस्ट कन्विक्शंस वर रिफ्लेक्टेड इन अ बुक टाइटल्ड अनटू दिस लास्ट एंड द बुक ट्रांसफॉर्म्ड हिज लाइफ. व्हाट वाज द मैसेज फ्रॉम द बुक दैट ट्रांसफॉर्म्ड महात्मा गांधी. जो किताब थी उस किताब में कुछ ऐसी चीज महात्मा गांधी ने पढ़ा और पढ़ने के बाद उन्हें कॉन्फिडेंस आया. कन्विक्शंस मीन कॉन्फिडेंस. क्या कि डीपेस्ट कन्विक्शंस वर रिफ्लेक्टेड इन अ बुक, जो चीज उन्होंने एक्वायर की वहां से उस बुक से, और बुक का नाम है अनटू दिस लास्ट. और उसके बाद बुक पढ़ने के बाद उनकी जिंदगी में, उनकी सोच पे, उनकी थॉट प्रोसेस में कुछ इजाफा होता है, कुछ चेंजेस आती हैं, पॉजिटिव चेंजेस. तो वो क्या चीज थी. तो ऑप्शन ए, अपलिफ्टिंग द अप्रेस्ड एंड पुअर इज द मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन एजुकेटेड मैन. ऑप्शन बी, द गुड ऑफ इंडिविजुअल इज कंटेन्ड इन द गुड ऑफ ऑल. ऑप्शन सी, द लाइफ ऑफ सेलिबेसी एंड स्पिरिचुअल परसूट आर एसेंशियल फॉर अ नोबल लाइफ. ऑप्शन डी, ऑल दी स्टेटमेंट्स ए बी सी आर करेक्ट इन दिस कॉन्टेक्स्ट. तो अगर एक एक ऑप्शन की हम बात करें, अपलिफ्टिंग द ऑपरेस्ड एंड पुअर इज द मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन एजुकेटेड मैन, ऐसा कुछ नहीं. गांधी जी मानते थे कि एजुकेटेड मैन की ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है. एजुकेटेड मैन शुड लीड द मासेस, बट ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सब हर किसी की है. जो भी अगर किसी में क्षमता है ये चीज को दूर करने की, गरीबी को दूर करने के लिए, वो सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, नॉट ओनली एजुकेटेड मैन. तो दिस ऑप्शन इज इनकरेक्ट. ऑप्शन बी, द गुड ऑफ एन इंडिविजुअल is contained in the good of all. ये गांधी जी का मानना भी था कि the good of an individual is contained in the good of all. ये statement में गांधी जी believe भी करते थे, और ये यही वो statement है जो उन्होंने इस किताब में पढ़ी थी, the good of individual is contained in the good of all. एक इंसान तभी, एक इंसान की भलाई या उसकी उसकी भलाई सबके भलाई में है, ठीक है. सबकी भलाई अगर होती है तो उस साथ में उसमें वो इंसान भी इंक्लूडेड, उसमें उसकी खुद की भी भलाई होगी. तो ऑप्शन बी, द गुड ऑफ इंडिविजुअल इज कंटेंट इन द गुड ऑफ ऑल इज करेक्ट. और ऑप्शन डी की अगर हम बात करें, ऑल द स्टेटमेंट्स ए बी सी आर करेक्ट. ये स्टेटमेंट तो गलत है क्योंकि पहले ही ऑप्शन इनकरेक्ट है. तो द लाइफ ऑफ सेलिबेसी एंड स्पिरिचुअल परसूट आर एसेंशियल फॉर अ नोबल लाइफ, दिस स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट. गांधी जी का ऐसा कुछ मानना नहीं था कि एक नोबल कॉज के लिए, एक नोबल लाइफ के लिए आपको एक सेलिब्रेशन लाइफ ऑफ सेलिब्रेसी या आपको ऋषि मुनि ही बनना है, तो ये जरूरी नहीं है, ठीक है. तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग पार्टीज वाज एस्टैब्लिश्ड बाय डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है. डॉक्टर बी आर अंबेडकर वॉज अ प्रोमिनेंट थिंकर, प्रोमिनेंट फिलोसोफर, ही इज द आर्किटेक्ट ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन इन द नेशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के वो आर्किटेक्ट भी हैं, एंड ही वाज अ वेरी लर्नड एंड इंटेलेक्चुअल मैन, जिसके बारे में आज हम पढ़ते हैं, जिन्होंने हमें एक इतना बहुत ही कंप्रिहेंसिव संविधान दिया है. तो चलिए देखते हैं क्या है उनकी इवेंट्स या उनकी कंट्रीब्यूशंस ड्यूरिंग द फ्रीडम मूवमेंट. क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग पार्टीज वर एस्टैब्लिश्ड बाय डॉक्टर बी आर अंबेडकर. फर्स्ट वन, द पीपल्स एंड वर्कर्स पार्टी ऑफ इंडिया. Second, All India Scheduled Castes Federation, the Indian Labour Party. The Peasants and Workers Party of India, ऐसा कोई पार्टी उन्होंने स्टार्ट नहीं किया था. Second one, All India Scheduled Castes Federation, ये सही है, this option is correct. उन्होंने ये स्टार्ट किया था, the Indian Labour Party, इन्होंने भी ये स्टार्ट किया था बाद के टाइम पे. तो let's see the options. Option 2 is correct and option 3. तो here the answer will be option B, 2 and 3 only. ठीक है, 2 and 3 ओनली इज द करेक्ट आंसर. द पेशेंट्स एंड वर्कर्स ऑल इंडिया शेड्यूल कास्ट फेडरेशन एंड द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी. एज वी नो, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर ही वाज हैव वेरी मच सैडेड बाय द कास्ट रिप्रेशन ऑन टू द शेड्यूल कास्ट.
और उसके लिए एक मूवमेंट भी चलाई है उन्होंने, बहुत सारे कंट्रीब्यूशंस भी हैं उनके. ही फॉट फॉर द राइट ऑफ दोज शेड्यूल कास्ट पीपल, ही फॉट फॉर द बाइगॉटरीज एंड प्रेजुडिसेस टुवर्ड्स देम. तो हियर द टू ऑप्शंस, ऑप्शन 2 एंड 3 आर करेक्ट, ऑप्शन बी. सो वी विल कंटिन्यू विद आवर सीरीज पर्सनालिटीज फॉर यूपीएससी. एज वी डिड नॉट डिस्कस the questions related to personalities for prelims in the earlier lectures, that's why today we kept a special session for the question and answers which were being asked in UPSC previous paper, and we'll continue with our videos. Stay tuned with Avipedia for more updates on personalities for UPSC, and do not forget to like, share and comment, and please do not forget to press the bell icon. Thank you.